हेलो 8th स्टैंडर्ड, लेट अस गो ऑन विद अवर हिस्ट्री लेसन नंबर 2 एंड विद 4th वीडियो रिलेटेड टू दिस लेसन. ओके, प्लीज टेक आउट योर टेक्स्ट बुक. एंड इन दिस लेसन वी डिस्कस्ड अबाउट बैटल ऑफ पलाजी एंड किस तरह से ब्रिटिशर्स इंडिया में अपना रूल एक्सपेंड करने लगे आफ्टर दे डिफीट नवाब सिराजुद्दौला, मीर जफर, मीर कासिम एंड ऑल, राइट. ओके, सो टुडे वी हैव टू स्टार्ट विद कंपनीज ऑफिशियल बिकम नवाब्स. नाउ व्हाट इज नवाब्स एंड ऑल, लेट अस रीड इट. नवाब्स दैट इज नवाब्स ओनली, क्योंकि ब्रिटिशर्स अब खुद रूल करने लगे. मीर जफर को सिराजुद्दौला के बाद दे मेड मीर जफर एज नवाब. देन दे अपॉइंटेड मीर काजिम एज नवाब. आफ्टर मीर काजिम अगेन दे अपॉइंटेड मीर जफर. बट आफ्टर बैटल ऑफ बक्सर फाइनली दे डिसाइडेड टू टेक ऑन द पोस्ट ऑफ नवाब विद देम ओनली. लेट अस गो ऑन. व्हाट डिड इट मीन टू बी नवाब्स? It meant, of course, that the company acquired more power and authority. But it also meant something else. Each company servant began to have visions of living like nawabs. That is, nawabs matlab, see, nawab to ek nawab hoga. Lekin Britishers ne aisa kiya tha ki jitne bhi Britishers yahan par hain, sab apne aap ko nawab mane. So they all started torturing Indian people, you know. Everyone live like they all are nawabs. After the Battle of Plassey, the actual nawabs of Bengal were forced to give land and vast sums of money as personal gifts to company official. Robert Clive himself amassed to a fortune in India. He had come to Madras, now Chennai, from England in 1743 at the age of 18. When in 1767 he left India, his Indian fortune worth how many pounds? That is 401, that is 401,102 pounds ka uska income ho chuka tha. How many years mein? 43 se lekar 67 tak. Okay. It is just how many years? Almost we can tell 24 years, right? Then, interestingly, when he was appointed governor of Bengal in 1764, he was asked to remove corruption of Bengal in 1760. He was asked to remove corruption in company administration, but he was himself cross-examined in 1772 by the British Parliament, which was suspicious of his vast wealth. So usko jab wo Bengal mein appoint hue the, unko bola gaya tha ki Bengal mein corruption, jo company mein jo corruption hai wo khatam kiye kare. But jab 1772 mein unke upar inspection hua to Britishers ko bhi pata chala ki ye khud corrupted hai. To usko fir wapis, you know, ye sab करप्टेड पता चला ब्रिटिशर्स के सामने, उसकी इमेज डाउन हो गई, जिसकी वजह से ही कमिटेड सुसाइड इन 1774. हाउएवर नॉट ऑल कंपनी ऑफिशियल सक्सीडेड इन मेकिंग मनी लाइक क्लाइव. रॉबर्ट क्लाइव ने जितनी जल्दी और जितने ज़्यादा मनी बनाए थे, वेल्थ बनाई थी, वैसा किसी भी ऑफिशियल ने नहीं अर्न कर सके. Many died in early in India, early death in India due to diseases and war. And it would not be right to regard all of them as corrupt and dishonest. ये कहना सही नहीं होगा कि सारे British governors corrupted थे और बेईमान थे. Okay, they were good. Many were good. Like अगर हम one of the governor general, that is Dalhousie की बात करें, no doubt he did so many things to make people obey Britishers. Okay, that you will study in your further class, that is in 9th standard you will study this. But he even, you know, introduced railway system in India, education system in India, then
अनटचेबिलिटी को बैन किया, विडो रीमैरिजेस किए, जो विधवा लेडीज हैं उनकी दोबारा से मैरिज एंड ऑल. सो बहुत सारे अच्छे काम भी किए हैं गवर्नर्स ने, ब्रिटिशर्स ने. सो वी कैनॉट टेल द एवरी वन वर करप्टेड और डिसऑनेस्ट. Many of them came from humble background and their uppermost desire was to earn enough in India. तो बहुत ही अच्छे opinion, बहुत ही अच्छे aim से भी इंडिया में आए थे. earn करना था उनको और एक image, good image भी बनाना चाहते थे. Return to Britain and led the comfortable life. इंडिया में आकर earn किया, फिर वापस ब्रिटेन जाकर अच्छे से वो लोग रहने लगे. Those who managed to return with wealth led flashy lives and flaunted their riches, they were called nawabs. अब nawabs किसको बोला जाता था? That is, वो Britishers, those who came in India, they earned good and they went back to Britain, but over there they were doing show off of their wealth. तो जो इंडिया से जाकर वहाँ पर अपनी वेल्थ, अपनी रिचनेस का शो ऑफ करता था, उसको नवाब्स कहा गया. एंड एंग्लिसाइज्ड वर्जन ऑफ द इंडियन वर्ड नवाब, दे वर ऑफन सीन एज अपस्टार्ट्स एंड सोशल क्लाइंबर्स इन ब्रिटिश सोसाइटी एंड वर रिडिक्यूल्ड और मेड फन ऑफ इन प्लेज एंड कार्टून्स. सो ब्रिटिशर्स में कार्टून्स एंड प्लेस में उन लोगों का, दैट इज़ नवाब्स का मजाक उड़ाया जाने लगा कि इंडिया में जाकर काम करके फिर यहाँ पर आकर अपनी रिचनेस का शो ऑफ करते हैं. सो ब्रिटिशर्स, पीपल ऑफ ब्रिटेन स्टार्टेड मेकिंग फन ऑफ देम. ओके, नेक्स्ट वन, नेक्स्ट टॉपिक इज कंपनी रूल एक्सपेंड. अब कंपनी का रूल किस तरह से एक्सपेंड होता है, दैट वी हैव टू गो थ्रू. If we analyze the process of annexation in Indian states by the East India Company from 1757 to 1857, certain key aspects emerge. The company rarely launched a direct military attack on an unknown territory. Instead, it used a variety of political, economic, and diplomatic methods to extend its influence before annexing any Indian kingdom. कंपनी ने डायरेक्टली किसी किंगडम को अपने अंडर लाने के लिए बहुत कम कोशिश की है. कंपनी कैप्चर्ड डिफरेंट किंगडम्स बाय वेरियस ट्रिक्स. लाइक ब्रिटिशर्स का ऑलरेडी एक रूल था, दैट इज डिवाइड एंड रूल. तो ब्रिटिशर्स क्या करते थे, लोगों को एक दूसरे के साथ डिवाइड करते थे, डिवाइड करते थे, लोगों में डिफरेंसेस क्रिएट करते थे, जिसकी वजह से पीपल वर जस्ट बिकमिंग इन कॉन्फ्लिक्ट विद वन अनदर. एक दूसरे के साथ वो झगड़ा और लड़ाइयाँ होनी शुरू हो जाती, जिसका फ़ायदा ब्रिटिशर्स लेने लगे थे. ओके, सो ब्रिटिशर्स वर जस्ट कैप्चरिंग दैट, वो बोलते हैं ना, दो बंदरों की लड़ाई में बिल्ली को फ़ायदा हो जाता है, वैसा काम ब्रिटिशर्स करने लगे थे. देन एक्चुअली हिंदी में ये स्टोरी है. ओके, नाउ आई विल नॉट गो ऑन विद स्टोरी ऑफ हिंदी, बट इट इज़ वन स्टोरी रिलेटेड टू टू मंकीज एंड कैट टेक एडवांटेज ऑफ देयर फाइट. ओके, कमिंग बैक टू आवर लेसन, आफ्टर द बैटल ऑफ बक्सर 1764, द कंपनी अपॉइंटेड रेसिडेंट इन इंडियन स्टेट्स. दे वर पॉलिटिकल एंड कॉमर्शियल एजेंट्स एंड देयर जॉब वॉज टू सर्व एंड फर्दर the interest of the company. Through the resident, the company official began interfering in the internal affairs of Indian states. They tried to decide who was to be successor to the throne and who was to be appointed in administrative post. So, ab nawabs nahi the, battle of Plassey, battle of Buxar ke baad. So, what they started doing, they finally started interfering in decision making process also. Like agar kisi ko administrative work mein koi matlab officer ki vacancy ho, to wahan pe kaun sa officer kaam karna chahiye, who can be appointed over there, okay, who could be appointed over there, wo everything they started deciding also now.
तो ब्रिटिशर्स वर स्टार्टेड डूइंग विद डिसीजन मेकिंग प्रोसेस ऑल्सो. समटाइम्स द कंपनी फोर्स द स्टेट इन टू अ सब्सिडरी अलायंस. अकॉर्डिंग टू द टर्म्स ऑफ दिस अलायंस इंडियन रूल वर नॉट अलाउड टू हैव देयर इंडिपेंडेंट आर्म फोर्स. दे वर टू बी प्रोटेक्टेड बाय द कंपनी. सो एक्चुअली दिस वॉज ऑल्सो डन बाय वन ऑफ गवर्नर जनरल ओनली. क्या सब्सिडरी अलायंस? सब्सिडरी अलायंस एक्चुअली एक पॉलिसी थी जो फोर्थ गवर्नर जनरल ने अपॉइंट की थी. दैट इज वेलेसली हैड टेकन दिस पॉलिसी. अकॉर्डिंग टू दिस पॉलिसी क्या था कि आर्मी विल बी यू नो लीडर, एरिया का लीडर इंडियन होगा, लेकिन वो कुछ नहीं कर सकता ब्रिटिशर्स की परमिशन के बिना. ओके. मिलिट्री एंड ऑल वर अपॉइंटेड बाय ब्रिटिशर्स, बट दे कैन नॉट टेक एनी डिसीजन अंटिल ब्रिटिशर्स गिव देम डिसीजन. सो बिगिनिंग में इंडियंस को ये बहुत अच्छा लगा था कि हमें मिलिट्री मिल रही है, हमें लीडर्स मिल रहे हैं. बट धीरे धीरे दिस सब्सिडरी अलायंस पॉलिसी वॉज कंसिडर्ड एट स्वीट पॉइजन. के धीरे धीरे लोगों को फिर पता लगने लगा कि ये सब तो ब्रिटिशर्स का ही फायदा हो रहा है. देर इज नो प्लस पॉइंट रिलेटेड टू अस इंडियंस. ओके. सो रिगार्डिंग दिस सब्सिडरी अलायंस ऑल्सो यू विल स्टडी इन डिटेल इन 9th स्टैंडर्ड. देन बट हैड टू पे फॉर द सब्सिडरी फोर्सेज दैट द कंपनी वॉज सपोज टू मेंटेन फॉर द पर्पज ऑफ दिस प्रोटेक्शन. अब मिलिट्री पीपल वर अपॉइंटेड बाय ब्रिटिशर्स, बट ब्रिटिशर्स उनको पे नहीं करते थे. वो लीडर जो इंडियन लीडर को अपॉइंट किया होता है, दैट लीडर हैव टू पे देम. अब टैक्सेस एंड ऑल वर कलेक्टेड बाय ब्रिटिशर्स. सो सारे का सारा टैक्स तो ब्रिटिशर्स कलेक्ट करते थे. जो लीडर अपॉइंट किया वो अब मिलिट्री को पे कहाँ से करे? ओके. सो लेकिन उसको ही पे करना था, यही सब्सिडरी अलायंस पॉलिसी था. सो दैट वॉज यू नो वेरी मच सीरियस सिचुएशन इन इंडिया एट दैट टाइम. इफ द इंडियन रूलर फेल्ड टू पे मेक द पेमेंट देन पार्ट ऑफ देयर टेरिटरी वॉज टेकन अवे एज पेनल्टी. अगर इंडियन रूलर वो मिलिट्री को पेमेंट नहीं कर सकते थे तो वो एरिया, वो टेरिटरी जो है वो ब्रिटिशर्स ऑटोमेटिकली अपने अंडर ले लेते. फॉर एग्जाम्पल व्हेन रिचर्ड वेलेसली वॉज गवर्नर जनरल इन 1798 टू 1805 द नवाब ऑफ अवध वॉज फोर्स टू गिव ओवर हाफ ऑफ हिज टेरिटरी टू द कंपनी इन 1801 एज ही फेल्ड टू पे फॉर सब्सिडरी फोर्सेज. हैदराबाद वॉज ऑल्सो फोर्स टू केप टेरिटरीज ऑन सिमिलर ग्राउंड. सो अवध के नवाब को भी अपनी टेरिटरी कुछ हिस्सा ब्रिटिशर्स को देना पड़ा क्योंकि अवध नवाब वॉज नॉट एबल टू डू पेमेंट टू मिलिट्री ऑफिसर्स. एंड द सेम थिंग हैपन्ड विद हैदराबाद ऑल्सो. ओवर देयर ऑल्सो लाइक टीपू सुल्तान वॉज रूलर ओवर देयर, जिसके साथ बैटल फाइट हुआ है वेलेसली का. ओके. सॉरी नॉट टीपू सुल्तान बट वन ऑफ द किंग ऑफ हैदराबाद. एक्चुअली टीपू सुल्तान इज रिलेटेड टू मैसूर. ओके फाइन. सो टॉकिंग अबाउट हैदराबाद का भी जो टेरिटरीज है वो ब्रिटिशर्स के अंडर लेना पड़ा, देना पड़ा, क्योंकि वहाँ के भी जो लीडर्स थे दे वर नॉट एबल टू डू पेमेंट टू मिलिट्री आर्मी फोर्सेज. ओके. That was till this video. You can see figure number 6 in which Nawab Sujadullah of Awadh with his son and the British resident painted by Tilly Kettle in 1772. ये उसी time की photo होगी जिस वक्त उन्होंने अपने कुछ कुछ area Battle of Buxar, the treaties that followed Battle of Buxar forced Nawab टू गिव अप मच ऑफ हिज अथॉरिटी. दैट इज वट हमने पढ़ा कि अवध के नवाब को भी अपनी कुछ अथॉरिटी, ज़्यादातर अथॉरिटी ब्रिटिशर्स को सबमिट करवाना पड़ा.
Now next topic is Tipu Sultan, but we will go on with this topic in our second next video. Thank you everyone.